आप सुन रहे हैं एहसास। नमस्कार, मैं हूं नंदिता बसु। धन्यवाद मुझे सुनते रहने के लिए और आपके कमेंट्स के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही मुझे सुनते रहिएगा और मेरा हौसला अफजाई करते रहिएगा। आज की मेरी गज़ल में मैंने कुछ ज़्यादा ही उर्दू के लफ्ज़ों को लिया है। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, उर्दू की मैंने कहीं से तालीम नहीं ली है, बस इस ज़ुबान से प्यार है। तो शायद अपनी गज़लों में इसका इस्तेमाल बार बार करती रहती हूँ और अगर कुछ गलतियाँ हो जाए तो पहले से ही उसके लिए माफ़ी मांग लेती हूँ। और अगर आप जानते हो उर्दू को बहुत अच्छे से तो कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा, जिससे मैं अपनी गलतियों का सुधार सकूँ। तो सुनिए आज की मेरी गज़ल सयाद। महबे ख्वाब में जागते रहे रात भर। महबे ख्वाब मतलब निद्रालीन। महबे ख्वाब में जागते रहे रात भर, मुनस्सिर कर दी तेरे नाम हर गजल। मुनस्सिर मतलब आधारित। महबे ख्वाब में जागते रहे रात भर, मुनस्सिर कर दी तेरे नाम हर गजल। अहबाब तू था खास बहुत था। अहबाब मतलब दोस्त। अहबाब तू था खास बहुत था, हाकिम बनकर लूटा तूने मेरा शहर। हाकिम मतलब शासक, रूलर। अहबाब तू था खास बहुत था, हाकिम बनकर लूटा तूने मेरा शहर। तेरे इख्तियार में था, इख्तियार मतलब नियंत्रण। तेरे इख्तियार में था मिलना भी, ध्यान दीजिएगा शेर को। तेरे इख्तियार में था मिलना भी, फिर भी तू ना हुआ मेरा मगर। फिर भी तू ना हुआ मेरा मगर। एहतियात बरती दुआ भी मांगी काफी। एहतियात बरती दुआ भी मांगी काफी, सैदाई बने, सैदाई मतलब प्रेम के दीवाने। सैदाई बने खोया मैंने बहुत कुछ मगर। सैदाई बने खोया मैंने बहुत कुछ मगर। महबे ख्वाब में जागते रहे रात भर, मुनस्सिर कर दी तेरे नाम हर गजल। जुल्मत में कट जाएगी बाकी जिंदगी भी। जुल्मत मतलब अंधकार। जुल्मत में कट जाएगी बाकी जिंदगी भी, रोशन कर तू किसी और का घर। रोशन कर तू किसी और का घर, महवे ख्वाब में जागते रहे रात भर। तवक्कुफ कर दी ये बात बताने में। तवक्कुफ मतलब विलंब, देर। तवक्कुफ कर दी ये बात बताने में, वरना हम न कहते तुझे अपना रहवर। वरना हम न कहते तुझे अपना रहवर। महबे ख्वाब में जागते रहे रात भर, मुनस्सिर कर दी तेरे नाम हर गजल। सयाद तू हमेशा कमाल का था। सयाद मतलब शिकारी। सयाद तू हमेशा कमाल का था, जाल फेंका तूने बहुत सोच समझ कर। जाल फेंका तूने बहुत सोच समझ कर। महबे ख्वाब में जागते रहे रात भर, मेरी मिन्नतों का कोई फायदा नहीं। मेरी मिन्नतों का कोई फायदा नहीं, शफकत बहुत हुई। शफकत मतलब मेहरबानी। शफकत बहुत हुई अब बस कर, अब बस कर। महबे ख्वाब में जागते रहे रात भर। तारीख याद रखेगा तेरी बदगुमानी। तारीख मतलब इतिहास। तारीख याद रखेगा तेरी बदगुमानी, बद्दुआ ना ले, बद्दुआ ना ले खुदा का खौफ।
तारीख याद रखिएगा तेरी बदगुमानी, बददुआ ना ले, खुदा का खौफ कर, खुदा का खौफ कर। महबे ख्वाब में जागते रहे रात भर, मुनस्सिर कर दी तेरे नाम हर गजल। उम्मीद करती हूँ आपको ये गजल जरूर पसंद आई होगी, और अगर आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे की नज़मों और गज़लों का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। और फिर मिलते हैं बहुत जल्द कुछ नया और ख़ास लेकर, तब तक के लिए अलविदा।